बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ताज़ा तरीन रेडार सेटेलाइट आपके सामने, जिसमें आप देख सकते हैं कि मानसून और मगरबी हवाओं के ज़ेर असर बारिशों का नया सिलसिला मुल्क के बालाई और शुमाली इलाकों में दाखिल होते हुए, जिसके बायस आने वाले 3 से 4 रोज़ के दौरान 14, 15, 16 और 17 अगस्त के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पेशावर, दीर, चित्राल, स्वात, एबटाबाद, मानसहरा, सवाबी, हरीपुर, मर्दान समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इस्लाम में लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, हफ्साबाद, कसूर, शेखपुरा समेत शुमाली पंजाब के मुख्तलिफ इस्लाम में वक्फे वक्फे से गरज चमक और आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर मूसलाधार और तूफ़ानी बारिश का इम्कान। जबकि 14 से 17 अगस्त के दौरान ही बनू कोहाट, डेरा इस्माइल खान, कुरम, ज़िरस्तान समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के दीगर बाज़ इलाकों में और लिया, भक्कर को, सुलेमान, मियाँ वाली, सरगोदा, फैसलाबाद, झंग, चनियोट, खोशाब, राजनपुर, ज़ोब, बारखान, खुजदार, कल्ला समेत वस्ती मगरबी पंजाब और शुमाल मशरकी बलोचिस्तान के चंद इलाकों में भी गरज चमक और आंधी के साथ बारिश का इम्कान बन सकता है। जबकि कराची समेत सूबा सिंध की साहिली पट्टी पर भी हल्की बारिश का इम्कान मौजूद। तहम किसान शहरी नोट फरमा लें, आज से आने वाले मज़ीद 7-8 रोज़ तक 22-23 अगस्त तक जनूबी पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में मौसम बदस्तूर खुश्क, गर्म और मरतूब रहेगा। बारिशें मुल्क के सिर्फ बालाई शुमाली इलाकों तक ही महदूद रहेंगी।